An Academy. Let's crack it. Sir, sir, मुझे An Academy Comeback की scholarship मिल गई. अरे वाह यार, congratulations. Sir, last time खेल रहे थे तो 6th rank थी. अब top 3 में आकर scholarship जीत ली सर. उड़ दिया सर, हैं? सर, thanks to you and An Academy. आपने गाइड किया था. An Academy के लेक्चर और आपकी क्लासेस की वजह से फूटा है सर. ये गेमिफाइड रिवीजन क्विज है. प्रिपरेशन बिल्कुल सही हो गया होगा. हां यस सर, अब बस रिवीजन और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करता रहता हूं. वेरी गुड, वेरी गुड. लेकिन प्रिपरेशन को बूस्ट करते रहना ठीक है. ये कॉम्बैट में पार्टिसिपेट करते रहो और अंकुर बाबू डोंट टेक चांसेस. Hello everybody, good afternoon, my name is Vishwadeep and I welcome you all on An Academy Computer Science channel for unlimited learning. In this series, third puzzle, which is King and Wine Bottle and Poison and Prisoner, we are going to discuss today. Very interesting one, and of course it is related to your computer science also. Yes, my dear friend, this particular puzzle is directly taken from your computer science digital logic problem. So how exactly the question is and how it will be solved, we will see. Of course we will see. Let's start the session so that we can understand. Before we start the session, let me introduce myself. My name is Vishwadeep Ghoti and I'm working as a channel leader on this channel. You can see my entire profile given here. If you guys are learning through this channel, lot of content is available over here. Apart from that, so much of content absolutely free available on An Academy's platform, including some classes and then test series, quizzes and practice questions and the scholarship test and multiple things. So do one thing, go to anacademy.com or download An Academy Learner app, create your profile for GATE EAC category and follow my profile so that you can access my lectures, which are called as special classes, absolutely free. If you are the first time learner and want to access the free content on Academy's platform, use this code VDEEP10. If you are preparing for GATE and if you feel like, no, we are serious enough, we are preparing good enough, but still the preparation is not the top notch just because you are getting lots of issues, including your doubt solving, not getting proper guidance, you're not getting proper execution of the plan, the systematic plan is not there, content is not good enough, whatever, all these problems we can solve for you on An Academy Plus. So join us on An Academy Plus and you will be getting lot of things which will change your entire life's preparation or entire GATE preparation. So this particular live plus subscription will give you live classes, weekly tests, daily practice problem, educators guidance, crash courses, doubt solving, Hindi English batches and multiple other things which helps you in your preparation in more systematic, more organized and more proper way. If you want to take subscription of An Academy Plus, that is available for 1 month, 3 months, 6 months, 12 months, 18 months and 24 months. You can take whatever the subscription you want to based on your target exam. But during the checkout, use this code VDEEP10 so that you can get 10% discount. But this particular code is not just a code of discount. It is a code of reputation. It is a code of connection between you and me. It is the code of emotion between you and me. It is the code of trust you will put on me so that I can help you in your preparation. This particular code, if you use, then you will get, of course, my personal guidance apart from the 10% discount you can get. There is another type of subscription which is required when you want to go for more personalized and customized preparation. Iconic one. Go for this subscription means you are having the benefits of An Academy Plus and extra feature of a personal coach. Personal coach, an expert who will prepare the preparation strategy for you, will give you study planner, customize the study plan, will give you the performance tracking and personalized doubt solving, personalized test analysis. You'll get extra booster session, kind of revision and extra practice sets and notes also. This iconic subscription available for just 12 months and 24 months.
If you use the code VDeep10, you will get 10% discount plus my personal guidance separate plus my entire team support. Whatever the prices written here, these are the prices after the 10% discount, but these prices were getting increased. But the price hike get extended. Why? Just because so many students still want, sir, we want the subscription in less prices. So take the subscription now with the less prices only and start your preparation with the top educators of country. New batch starting 7th of July. Look at this. Top educators of country are going to teach you in that particular batch. Compiler design is the course which Sanchit Jain sir is starting in that particular batch. Okay, fine. So if you guys are now ready to learn the concept, a new particular puzzle, you want to discuss with me the good puzzle, then definitely you should be ready. If you are ready, just tell me on the comment box you guys are ready and we will start the session. But before that, mark your attendance by liking this particular session if you haven't liked till now. Okay, so are you ready? Are you type karo yaar, start the unlimited learning. What is the question? Question is little bit longer. So first let's try to read it and after that we will try to solve it. A king has a cellar of 1000 bottles of delightful and very, very expensive wine. The neighboring queen plots to kill the king and sends a servant to poison the wines. Unfortunately or fortunately, the king guards catch the servant after he has only poisoned one bottle. तो 1000 bottles हैं king के पास wine का, जो पड़ोसी queen है उसने उन bottles में जहर मिलाने के लिए, poison मिलाने के लिए एक particular servant को भेजा, but that servant could poison only one bottle. Sif ek bottle mein poison aaya. Now further, the guards now don't know that which bottle is having the poison. Jo guards ko pata nahi hai ki jo poison hai wo kis particular bottle mein hai. Now even if that particular bottles wine will be diluted so much, even lakhs of times, then too it would kill the king. If king will consume one particular sip of or one particular drop of that bottle's wine also, the king will die. Now the thing is, this particular wine, inside the wine whatever the poison we have, that poison takes one month time to give its effect. तो अगर आपने poison ले लिया है bottle का, तो एक month का time लगेगा and the death will be there. Okay, अब आगे वाला question ये है कि the king has decided to get some prisoners from his dungeons and let them drink some part of wine. तो king ने क्या किया? King ने एक पर्टिकुलर सेल से प्रिजनर्स को बुलाया और कितने प्रिजनर्स को? मैक्सिमम सिर्फ 10 ही प्रिजनर्स उसने बुलाए, सिर्फ 10 प्रिजनर्स उसने बुलाए और उन 10 प्रिजनर्स को 1000 बॉटल्स में से इस तरीके से वाइन पिलाई. द किंग हैज टेकन ओनली 10 प्रिजनर्स एंड किंग हैज गिवन देम the wine from those different 1000 bottles in such a way ki within 10 prisoners only the king was able to know that which bottle is having the poison. Kis particular bottle mein poison hai ye usko wahi se pata chal gaya. ठीक है, अब आपको ये बताना है कि हाउ एग्जैक्टली द किंग कैन फाइंड दैट विच पर्टिकुलर बॉटल इज हैविंग वाइन इन जस्ट विद इन 4 weeks और 1 month टाइम, जस्ट बिकॉज आफ्टर 5 week द किंग इज हैविंग हिज एनिवर्सरी पार्टी एंड किंग विल टेक द वाइन एंड ऑल दोज वाइन्स इन द पार्टी. So you need to find out, आप लोगों को find out करना है कि कैसे, how exactly the king has found that
King has found that which particular bottle is having poison. Fine. I hope question is clear to everybody. क्या आप लोगों को question clear है? क्या आप लोगों को puzzle clear है? If yes, then we will go ahead with the discussion. Let me know if you guys are fine with the puzzle and its question. Question is little bit longer, huh? थोड़ा बड़ा है. I hope you understood and you are able to understand what exactly the puzzle is. Can you please confirm? क्या आप confirm कर सकते हैं? Yes. चल तो अब बात करते हैं how exactly the king will try to catch the bottle, that which particular bottle is poisoned. Fine. अभी मेरे दिमाग में एक चीज आई कि if we have 1000 bottles and we have only 10 prisoners, हम 10 prisoners को मार सकते हैं wine पिला के maximum. So how we will make the connection between these two? You know the binary, yes or no? You know the binary, yes? So the basic preliminary analysis says ki 2 power 10 is almost equivalent to 1000. So I understood that yes, some kind of binary thing we will have to understand here. ठीक है, चलिए क्वेश्चन. सुमित्रा सिंह सेज दैट सर प्लीज रिपीट कर दीजिए. क्वेश्चन जो है ऐसा है कि एक किंग के पास 1000 बॉटल्स हैं वाइन की और पड़ोसी रानी जो है क्वीन जो है उन्होंने उन 1000 में से एक बॉटल में जहर मिलवा दिया है. वो अब कौन सी है नहीं पता. ठीक है, राजा चाहता है कि उसे पता चले कि कौन सी बॉटल में आपके पास में जहर है. अब जहर अगर पिया जाए, उस बॉटल की वाइन को अगर पिया जाए तो उसका असर आता है एक मंथ में और पांच वीक के बाद, वन मंथ वन वीक के बाद में एनिवर्सरी है राजा की. राजा को चाहिए जल्दी से जल्दी उस पर्टिकुलर बॉटल को आइडेंटिफाई किया जाए जिसमें है पॉइजन, ताकि हम उस पर्टिकुलर बॉटल को छोड़ के बाकी 999 बॉटल्स को यूज कर सकें उस एनिवर्सरी की पार्टी में. ठीक है, अब अगर आइडेंटिफाई करना है कि किसमें आपके पास में क्या है जहर है, तो एक सिंपल सा ऑप्शन तो ये था कि 1000 लोगों को बुलाया जाए. लेट्स कॉल अप 1000 पीपल. ठीक है, एक एक बॉटल से एक एक सिप या एक एक ड्रॉप ऑफ द वाइन आप एक एक पर्टिकुलर पर्सन को पिलाओ. 1000 पीपल, 1000 बॉटल्स, एक बॉटल से एक पर्सन को पिलाया, जो मर जाएगा पता चलेगा कि किस बॉटल में जहर है. ओके, बट यहां पे हमारे पास प्रॉब्लम है, वी डोंट हैव 1000 पीपल्स, वी हैव ओनली 10 प्रिजनर्स, वी हैव ओनली 10 प्रिजनर्स. तो राजा जो है उसने सिर्फ 10 प्रिजनर्स को पकड़ा और उन 10 प्रिजनर्स की हेल्प से ही राजा आइडेंटिफाई करेगा कि कैसे एग्जैक्टली किस बॉटल में है जहर. ठीक है, तो इसका लॉजिक मैं एक्सप्लेन करूंगा बाद में, पहले आपको इसी चीज को एक छोटे एग्जाम्पल के थ्रू समझाएंगे. ओके, तो छोटा एग्जाम्पल क्या है, लेट्स अज्यूम यू हैव ओनली 8 बॉटल्स एंड यू हैव 3 प्रिजनर्स. आपके पास 8 बॉटल है और कितने प्रिजनर्स हैं, 3. ठीक है, 2 to the power 3 इज इक्वल टू 8, जैसा कि यहां पे 10 प्रिजनर, 2 power 10 इज इक्वल टू ऑलमोस्ट 1000 है. अब देखिए बड़ा सिंपल सा आंसर होगा इसका. प्रिजनर्स को आपने नंबरिंग कर दी, प्रिजनर्स को आपने नंबरिंग कर दी P0, प्रिजनर 1 एंड प्रिजनर 2, और ये बॉटल्स को भी आप बाइनरी में नंबर कर दो. बॉटल्स को अगर बाइनरी में नंबर करोगे तो क्या आएंगे आपके, बॉटल नंबर 0 से लेके बॉटल नंबर 7, तो आपके पास आ जाएगा बॉटल नंबर 0, बॉटल नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7. ये हो गए आपके पास 8 बॉटल्स. ठीक है, अब
अगर बॉटल नंबर 0 से लेके 7 है तो आप बताओ 0 का कॉम्बिनेशन क्या आएगा, 0 का कॉम्बिनेशन क्या आएगा, ओके 0 का कॉम्बिनेशन क्या आएगा। चलो इसको थोड़ा सा और ये कर लेते हैं, 7 बॉटल्स हैं आपके पास, थोड़ा सा और इजी बनाते हैं, 7 बॉटल्स हैं आपके पास, ठीक है 7 बॉटल्स हैं, आपने नंबरिंग कर दी B1 से B7 की, तो B0 हमारे पास नहीं है। 7 बॉटल्स 3 प्रिजनर्स, ओके मैं थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं इसको। तो आपने नंबरिंग जो की है वो 1 से लेके 7 की है, बॉटल नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6 एंड 7। अब बॉटल नंबर 1 का बाइनरी बताओ, 1 का बाइनरी आता है 0 0 1। बॉटल 2 की बाइनरी क्या होगी, बाइनरी होगी 0 1 0। 3 की बाइनरी क्या होगी, 0 1 1। 4 का बाइनरी 1 0 0। 5 का बाइनरी 1 0 1। 6 का बाइनरी 1 1 0। 7 का बाइनरी 1 1 1। तो अब आप एक काम करो, ठीक है अब आप एक काम करो, बॉटल नंबर 1 का जो वाइन है आपको उसी प्रिजनर को पिलाना है जो प्रिजनर क्या है, जो प्रिजनर की वैल्यू 1 है। तो बॉटल नंबर 1 से आपने एक ड्रॉप निकाली और प्रिजनर 0 को दे दी, फिर बॉटल नंबर 2 उठाई, बॉटल नंबर 2 में जहां जहां 1 है उस प्रिजनर को आप दे दो ड्रॉप, ठीक है P1 को आपने दे दिया ड्रॉप, ओके P1 को आपने दे दिया ड्रॉप, मतलब कि P1 जो है वो 1 आया, इसलिए आपने P1 को दे दिया एक ड्रॉप इस बॉटल नंबर 2 का भी। बॉटल नंबर 3 का आपने क्या दे दिया, बॉटल नंबर 3 से आपने ड्रॉप दिया P1 और P0 को। बॉटल नंबर 4 से आपने ड्रॉप दिया सिर्फ P2 को, क्योंकि ये दोनों 0 हैं। बॉटल नंबर 5 से फिर एक ड्रॉप दिया P2 को और एक ड्रॉप दिया P0 को। बॉटल नंबर 6 से आपने एक ड्रॉप दिया P2 को और एक ड्रॉप दिया P1 को। और बॉटल नंबर 7 से आपने दे दिया सबको, राइट अब आपको ये चेक करना है कि 4 वीक के बाद कौन कौन से प्रिजनर मर गए, कौन कौन से प्रिजनर्स जो हैं उनकी डेथ हो गई है। नाउ यू विल हैव टू चेक विच पर्टिकुलर प्रिजनर गॉट डाइड। अगर सिर्फ प्रिजनर P0 मरता है, इसका मतलब था कि B1 बॉटल में जहर है। अगर P1 अकेला मरता है तो सिर्फ B2 बॉटल में जहर है। अगर P0 और P1 दोनों की डेथ होती है, इसका मतलब B3 बॉटल में जहर है, क्योंकि ये दोनों 1-1 हैं। अगर P2 और P0 मरते हैं तो इसका मतलब बॉटल नंबर 5 में जहर है। अगर सिर्फ P2 मरता है तो इसका मतलब बॉटल नंबर 4 में जहर है। अगर सिर्फ और सिर्फ P2 और P1 मरते हैं तो बॉटल नंबर 6 में जहर है। और अगर तीनों मर जाते हैं तो बॉटल नंबर 7 में जहर है। तो जो प्रिजनर मरेगा उसकी जगह 1, जो नहीं मरा उसकी जगह 0 आपको मिल जाएगा, वो बाइनरी कॉम्बिनेशन ऑफ द बॉटल नंबर जिस बॉटल में जहर है। क्या अब इसी पर्टिकुलर सॉल्यूशन को हम 10 बॉटल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हर 1000 बॉटल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं? यस। सो व्हाट वी विल डू, वी विल हैव प्रिजनर्स, राइट 10 प्रिजनर्स। सो वी विल गिव 10 प्रिजनर्स द नंबरिंग। क्या नंबरिंग होगी, P9, P8, P7, P6, P5, P4, P3, P2, P1 एंड P0। ये हो गए आपके पास 10 प्रिजनर्स। और इसी तरीके से आपके पास 1000 बॉटल्स हैं, यस। तो आप 1000 बॉटल्स को नंबरिंग कर दो, बॉटल नंबर 1, बॉटल नंबर 2 से लेके तो बॉटल नंबर 1000। अब बॉटल नंबर 1 के लिए आपको 10 बिट का कॉम्बिनेशन बनाना है, जी हाँ। तो 10 बिट का कॉम्बिनेशन क्या होगा, ये सारे तो 0, सिर्फ एक बिट 1 होगी, कौन सी, सबसे लास्ट वाली, ये। सिमिलरली 1000 का भी आप बाइनरी कॉम्बिनेशन बना सकते हो, यस।
अब आप एक काम करोगे, बॉटल वन से एक एक सिप जो है उसी को मिलेगी या एक एक ड्रॉप उसी को मिलेगी जिसकी बिट वैल्यू वन है, मतलब पी जीरो को बॉटल टू से सिर्फ पी वन को मिलेगी, बॉटल थ्री से पी जीरो पी वन दोनों को मिलेगी। इसी तरीके से आप क्या करो, इसी तरीके से सारे प्रिजनर्स को बॉटल्स बी वन से लेके बी थाउजेंड के बाइनरी कोऑर्डिनेशन के अकॉर्डिंग, बाइनरी कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग एक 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 ड्रॉप पिलाते जाओ। एक मंथ के बाद में सपोज अज्यूम दैट आपको P9, P8, P6, P2 और P0 मर जाते हैं, तो इसका मतलब बाइनरी कॉम्बिनेशन मिल गया। हाँ, ये वन ये वन ये जीरो ये वन ये जीरो ये जीरो ये जीरो वन जीरो वन, ये बाइनरी कॉम्बिनेशन जिस बॉटल का है वो बॉटल नंबर में जहर है। आई होप यू अंडरस्टूड द बेसिक कंसेप्ट ऑफ दिस लॉजिक। ये आपको एक्सप्लेन करना है कहां पे, जब आपसे ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जाएगा तब, राइट right? तो मैं इसका सॉल्यूशन जो है मैं एक आगे लिख देता हूं, अज्यूमिंग प्रिजनर 9, प्रिजनर 8, प्रिजनर 6, प्रिजनर 3 एंड प्रिजनर 0 डाइट, means which bottle number is having zeher, the poison, bottle number 1101, 5 के लिए 0, 4 के लिए 0, 3 के लिए 1, 2 के लिए 0, 1 के लिए 0, this having poison। चलो बताओ ये आपको समझ में आया या नहीं, पजल समझ में आया या नहीं। ऐसा एग्जाम्पल आपसे 1000, 2000, 5000, 10000, 500, 600, 200, 100 किसी भी वैल्यू के लिए पूछा जा सकता है, किसी भी वैल्यू के लिए पूछा जा सकता है। तो आपको ये क्लियरली समझ में आना चाहिए कि कैसे ये चीज के लॉजिक को हम क्या करेंगे, समझेंगे और आगे बढ़ेंगे। आई वॉन्ट योर कमेंट्स ऑन टिल नाउ एक्सप्लेनेशन, वॉट एवर द एक्सप्लेनेशन आई डिड टिल नाउ, क्या आपको ये समझ में आया 7 बॉटल्स के बाद फिर 10 बॉटल्स या 1000 बॉटल्स का एग्जाम्पल, डिड यू अंडरस्टैंड दैट और नॉट, कैन यू प्लीज कन्फर्म, आप लोग कन्फर्म कर सकते हैं कमेंट्स के थ्रू। ये बहुत बहुत पॉपुलर पजल है, जब मैं अपने कॉलेज टाइम में था, मास्टर्स में था, तो ये कम से कम 2 या 3 अलग अलग कंपनीज के एचआर इंटरव्यूज में या फिर टेक्निकल इंटरव्यूज में पूछी गई थी यही पजल। यस, जस्ट बिकॉज इट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू योर कंप्यूटर साइंस नंबर सिस्टम रिप्रेजेंटेशन, तो आपको नंबर सिस्टम और साथ ही साथ आपको ये दोनों का डिफरेंस समझ में आना चाहिए, दोनों में ये चीज समझ में आनी चाहिए। कनेक्शन है, ऑफ कोर्स कनेक्शन है, तो ऑफ कोर्स अगर कंप्यूटर साइंस के प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई आएगा तो डेफिनेटली ये जो पजल है ये डेफिनेटली बहुत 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 बार पूछी जाती है, बहुत बार पूछी गई है। तो अगर आप लोगों को ये समझ में आ गया है तो याद रख लीजिएगा, जब भी इस टाइप का कोई आंसर आपसे पूछे या क्वेश्चन पूछे, डेफिनेटली आप ये पजल जो है वो यूज कर सकते हैं। साथ ही साथ ये जितनी भी पजल मैं बता रहा हूं आपको, ये आप अपने कॉलेज के ग्रुप्स में या फ्रेंड्स में भी सर्क्यूलेट कर सकते हैं। आप स्नैपशॉट ले लीजिए इन पजल्स का जो मैंने यहां पे लिखी है, और आप क्या करेंगे, आप इन स्नैपशॉट के थ्रू क्या करेंगे, अपने फ्रेंड्स को बताएंगे कि ये देखो यार ये पजल है, देखो आप सॉल्व कर सकते हो क्या, एंड देन ऑफ कोर्स यू कैन एक्सप्लेन देम सॉल्यूशन। जब आप उन अपने फ्रेंड्स में एक्सप्लेन करोगे सॉल्यूशन, जब उन्हें नहीं मिलेगा तब, तो आपके फ्रेंड्स को एक्सप्लेन करते करते आपका एक्सप्लेनेशन भी बेटर हो जाएगा, और जब आपका एक्सप्लेनेशन बेटर होगा तो वो बेटर एक्सप्लेनेशन आपको हेल्प करेगा टू क्रैक द इंटरव्यू विद मोर प्रिसीजन। इंटरव्यूअर जो सबसे ज्यादा आप में देखता है वो दो क्वालिटी, पहली क्वालिटी होती है कि जो आपको पता है या जो आप कहना चाहते हो वो आप कितने क्लियरली कन्वे कर पा रहे हो, आपकी कम्युनिकेशन या कन्विंस पावर जो है या जो आपकी कम्युनिकेशन पावर है वो कितनी है, और सेकेंड जो आपकी चीज होती है जो इंटरव्यूअर ढूंढता है वो है कोई भी प्रॉब्लम जो आपके सामने दी जाए, चाहे वो टफ है या इजी है, आप कितना इजीली उसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने कोई टफ प्रॉब्लम
एट द मोमेंट इंस्टेंटली सॉल्व करके उन्हें बता दिया, इंक्लूडिंग एनी प्रॉब्लम विच इज योर टेक्निकल और पजल, देन इंटरव्यूअर बहुत ज्यादा खुश होते हैं। तो एक छोटी सी टिप है, मैं वापस दे दूंगा, अगर मैंने पहले भी बताया है तो भी याद रखें, अगर कोई पजल या कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है इंटरव्यू में और वो आपको पहले से पता है कि कैसे आंसर करते हैं, तो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट अपनी शो ना करें। उन्हें लगना चाहिए कि यस यू आर सॉल्विंग दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन राइट नाउ, नॉट यू हैव नॉट सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन बिफोर, पहले आपने ये क्वेश्चन कभी सॉल्व नहीं किया है, आप ये सॉल्व अभी कर रहे हो, और उन्हें शो करो कि यस आई एम सॉल्विंग, ऐसा प्रिटेंड करने की कोशिश करो कि यस यू आर थिंकिंग, एंड when they think okay give the answer, then give them answer in the appropriate way, they will always be impressed with your such kind of ability ki haan acha okay बढ़िया यार तुमने अभी अभी में इंस्टेंटली इतनी अच्छी पजल सॉल्व कर दी, तुम्हें नहीं पता था इसका आंसर फिर भी कर दिया, मींस यू कैन सॉल्व सम टफ प्रॉब्लम्स ऑफ द रियल वर्ल्ड इन द इंडस्ट्री इजीली, एंड दैट्स हाउ यू विल बी सिलेक्टेड फॉर दैट पर्टिकुलर जॉब। ओके, तो आज के लिए हमारा ये सेशन यहीं तक रहेगा। अब हम बात करेंगे इस चीजों के बारे में कि आगे आने वाली दिनों में किस टाइप की पजल्स हमारे पास आएंगे। आगे आने वाले दिनों में मैं कुछ ऐसे पजल्स लेके आऊंगा जो आपके कंप्यूटर साइंस की प्रोग्रामिंग पजल्स भी होंगी, प्लस साथ ही साथ में आपके रेगुलर इंटरव्यूज की पजल्स भी हो सकती हैं। कल तो एक बहुत सिंपल सी और बहुत इजी सी एक पजल सॉल्व करेंगे जो एप्टीट्यूड का टाइप का प्रॉब्लम है, वो है आपको अगर कुछ नंबर ऑफ बॉल्स दे रखी हैं तो उनमें से एक आइडेंटिकल बॉल्स में से लाइटर बॉल्स को आप कैसे यूज करेंगे या कैसे आइडेंटिफाई करेंगे यूजिंग मिनिमम नंबर ऑफ टाइम्स द बैलेंस। ओके, वो कैसे करते हैं, प्रॉब्लम क्या है, कैसे है, हम कल देखते हैं, उसका सॉल्यूशन भी देखेंगे और फिर मल्टीपल अलग अलग एग्जांपल्स के थ्रू उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके फाइन, तो कुछ इन्फॉर्मेशन है, सुनते जाइए बिफोर यू गो, एंड अगर आपने सेशन लाइक नहीं किया तो सेशन को लाइक कर दो। आपको ये पजल और उसका पीडीएफ चाहिए, ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल सो दैट यू कैन गेट दिस पीडीएफ इमीडिएटली आफ्टर द क्लास। प्लस If you wanted to take an Academy Plus subscription but got delayed, आपके prices increase नहीं हुए हैं, तो अगर आप चाहते हैं ये subscription लेना तो subscription ले लो, अभी price hike extend हो गया है तो अभी भी आपको old price में ही subscription मिल जाएगा। Use कर लो VDeep 10 code ताकि आपको 10% का discount मिले, साथ ही साथ मेरा personal guidance मिले और साथ ही साथ मेरी पूरी team का support भी मिल जाए। एक नया batch भी start होने वाला है day after Wednesday से 7th of July से, जिसमें आपको टॉप एजुकेटर ऑफ कंट्री पढ़ाने वाले हैं। देखिए टॉप एजुकेटर का फर्क क्या पड़ता है, आपको अच्छा कंटेंट मिलेगा, सही तरीके से मिलेगा, अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे और सही तरीके का आपको मिलेगा गाइडेंस। क्यों जरूरी है, क्योंकि आप बहुत मिस्टेक्स करते हैं ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन, तो उन मिस्टेक्स को सुधारना अगर आप खुद से बन पाए तो अच्छी बात है, नहीं तो आप बहुत लेट हो जाते हैं उनको उन प्रॉब्लम्स को रेक्टिफाई करके सॉर्ट आउट करने में, और तब तक आपके प्रिपरेशन का काफी टाइम वेस्ट हो जाता है, जो अगर आप नहीं चाहते हैं। आप चाहते हैं कि आपकी सेल्फ प्रिपरेशन से आपको रैंक आती है 500, तो वो रैंक 50 में कन्वर्ट हो जाए, 100 में कन्वर्ट हो जाए, तो अनअकैडमी प्लस ज्वाइन कर लो जल्दी से जल्दी। प्राइसेस अभी भी पुराने ही हैं, आप देख सकते हैं यही पुराने प्राइसेस अनअकैडमी प्लस के आइकॉनिक और प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए अभी भी वही हैं। अगर आप लोग को ऐसा लगता है कि आप अच्छा कर सकते हैं स्कॉलरशिप टेस्ट में, जिसमें सारे सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन आते हैं, 20 क्वेश्चंस मिलेंगे एक स्कॉलरशिप टेस्ट में, उस क्वेश्चन में से अगर आप मैक्सिमम क्वेश्चन विद मैक्सिमम एक्यूरेसी एंड फास्टेस्ट वे में सॉल्व कर सकते हो, तो आपको अप टू 100% डिस्काउंट मिल सकता है अनअकैडमी प्लस के लिए। कैसे मिलेगा, यूज करो VDeep 10 कोड, अनलॉक करो अनअकैडमी कॉम्बैट। नेक्स्ट कॉम्बैट होने वाला है 11th of July को 11 AM को संडे को, और ये कॉम्बैट में अगर आपकी रैंक आती है 1 से लेकर 3, तो आपको एब्सोल्यूटली फ्री 1 ईयर सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। अगर रैंक है 4 से लेकर 10, तो 75% डिस्काउंट मिलेगा। 11 to 50, तो 50% डिस्काउंट। 51 to 100, देन 25% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। देयर इज अ बग बाउंटी आल्सो, अगर आपको ऐसा लगता है कि अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे कुछ कंटेंट में प्रॉब्लम है या कोई बग है, तो आप सीधे से उसे रिपोर्ट कर दो। आपको रिपोर्ट करने पे क्या मिलेगा, बग बाउंटी मिल जाएगी। इफ यू फील लाइक वी आर प्रोवाइडिंग यू गुड कंटेंट हियर थ्रू अनअकैडमीज चैनल, तो आप सपोर्ट करिए हमें। कैसे कर सकते हैं, बाय लाइकिंग द session every time you come here live, plus sharing these sessions with all of your friends, subscribing the channel and turn on the notification,
Happy learning. Keep learning happily. And thank you so much for joining. See you in the next session. Till then, have a great day. Bye-bye, everybody.